इस तोते की एक बात ने बिल्ली को चुप करा दिया। एक पेड़ पर बैठा था एक समझदार तोता। नीचे घूम रही थी एक चालाक बिल्ली। बिल्ली बोली, डरो मत, मैं दोस्त हूँ। हेलो तोता। तोता हंसा और बोला, ठीक हूँ बिल्ली, और तुम? जो बहुत दोस्त अच्छा, बनकर मुझे डराए दोस्त वो बने। दोस्त नहीं होता। सोच समझकर बोलना बिल्ली को सीखो बिल्ली। अपनी गलती समझ आ गई। दोनों शांति से रहने लगे। तोता बोला, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक जरूर लाइक करें और सब्सक्राइब करें। और ऐसी कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।